अगर आप सुबह उठते हैं और आपके जॉ में पेन होता है तो आप अपने टीथ को डिस्ट्रॉय कर रहे हैं अपनी नींद में। कैसे? जब भी आप रात को सोते हैं आप अपने दांतों को किटकिटाते हैं, जिसको कि कहते हैं ग्राइंडिंग। आपको लेकिन वो इवेंचुअली पता नहीं लगता है। एंड दिस हैबिट इज कॉल्ड ब्रक्सिज्म विच क्रिएट्स पेन इन योर जॉ, जिसकी वजह से आपका इनामल भी घिस जाता है एंड पोस्ट ऑप आपको सेंसिटिविटी भी हो सकती है। उस डैमेज को हम फिक्स कर सकते हैं नाइट गार्ड के थ्रू। रात को जब आप पहनते हो तो इट एक्ट्स एज अ शॉक एब्जॉर्बर। वो वहां पे जितने भी आप प्रेशर लगाओगे उस शॉक को वो एब्जॉर्ब कर लेगा और आपके दांत के इनामल को डैमेज होने से बचाएगा। देन प्रोटेक्ट योर पीस and protect your smile and have a healthy sleep. Thank you.